नमस्कार। जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। इजी ट्रिक इजी ट्रीटमेंट आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। इस चैनल में छोटे छोटे मात्र ऐसे उपाय दिए जाते हैं जिससे आप घर बैठ करके अपनी बहुत सारी समस्याओं के समाधान पा सकते हैं। और उनमें से भी खास करके जब सर्दी के मौसम की बात आती है तो हमें कोल्ड और कफ ये बड़ी जल्दी पकड़ता है। लेकिन हम अगर छोटी छोटी रेमेडीज घर के अंदर ही दोहराते रहते हैं, घर की चीजों से ही दोहरा ले, तो हमें ये दिक्कत नहीं आती है। सुबह जब आप उठते हैं तो आप वैसे तो बहुत सारे काम करते हैं, गर्म पानी पिएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, नींबू वाला पानी पिएंगे, शहद वाला पानी पीते हैं, पता नहीं क्या क्या जाने आप सारी विधियां कर देते हैं। लेकिन अगर आप नहा धो करके स्नान करने के बाद गुनगुना पानी लेते हैं और उसके अंदर 2 पत्ती तुलसी के डाल करके लगभग 15 से 20 मिनट उसे रख देते हैं और उस पानी को आप पीते हैं तो आपको नज़ला, खांसी, जुकाम ये जल्दी नहीं पकड़ता। आपकी इम्यूनिटी जो होती है वो बहुत बूस्ट होती है। तुलसी होती ही इतनी गुणकारी है, तुलसी होती ही चमत्कारी है। वो वैसे भी आपको बहुत ज्यादा सुकून देती है, आपकी खुशियों में चार चांद लगाती है। लेकिन आपकी हेल्थ के मामले में तुलसी का प्रयोग अति उत्तम माना जाता है। आयुर्वेद में तो खास करके इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन घर के अंदर जब आपने फ्रेश तुलसी का पौधा लगा रखा है, आप उसकी नियमित सेवा करते हैं, पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, आराधना करते हैं। लेकिन अगर आप 2 पत्ती तुलसी गुनगुने पानी में डाल करके रख देते हैं और उसके बाद 15 से 20 मिनट बाद उस पानी का सेवन करते हैं तो आप बचते हैं सर्दियों की बीमारियों से। वो है खांसी, जुकाम, कोल्ड कफ और कंजेशन कई बार बहुत ज्यादा हो जाता है तो उससे भी आपका बचाव होता है। तो देखा आपने, छोटा सा उपाय लेकिन आपके लिए बहुत ही कारगर साबित हो सकता है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए, वीडियो जरूर शेयर कीजिए और मेरी आने वाली वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार।